कुछ कविताएं पढ़ रहा हूँ। पहली कविता का शीर्षक है बचे हुए शब्द। बहुत कम शब्द हैं मेरे पास, बहुत कम शब्द हैं मेरे पास। जिन शब्दों में लिखता हूँ कविता, उन्हीं शब्दों में व्यक्त करता हूँ शोक। जिन शब्दों में लिखता हूँ कविताएं, उन्हीं शब्दों में करता हूँ शोक। खुशी व्यक्त करने के लिए भी अलग शब्द नहीं है मेरे पास। खुशी व्यक्त करने के लिए भी अलग शब्द नहीं है मेरे पास। एक ही चेहरा है, एक ही चेहरा है, कठोर और उदास। खुशी जिस पर ठहर नहीं पाती, उत्सव में चला जाता हूँ यही चेहरा लेकर। लोगों के पास अनेक चेहरे हैं और शब्दों का जाल। लोगों के पास अनेक चेहरे हैं और शब्दों का जाल। कामयाब लोगों के पास जूते भी अलग होते हैं, खुशी व्यक्त करने के लिए, शोक व्यक्त करने के लिए। अंतिम पंक्तियाँ हैं। बचाए रखना चाहता हूँ थोड़ी सी कविता बचे हुए शब्दों के साथ। इसी क्रम की दूसरी कविता है, उसका शीर्षक है बची हुई हंसी। हंसी के झरने नहीं गिरते, किसी की खिलखिलाहट सितार सी झंकृत नहीं होती। ठहाकों से आसमान नहीं फटता इन दिनों। हंसी के झरने नहीं गिरते, किसी की खिलखिलाहट सितार सी झंकृत नहीं होती। ठहाकों से आसमान नहीं फटता इन दिनों। बर्फ सी पिघलती हंसी बची है मेरे शहर में। बर्फ सी पिघलती हंसी बची है मेरे शहर में। मित्रों के पास बची है ईर्ष्या, जीवन में बचा है तनाव। जिस्म को चीरती एक क्रूर हंसी बची है मेरे शहर में। सूरज में बची है थोड़ी सी धूप, सूरज में बची है थोड़ी सी धूप। नदी में बचा है थोड़ा सा जल, पेड़ों पर बचे हैं थोड़े से फल। घरों में बचा है थोड़ा सा नमक, घरों में बचा है थोड़ा सा नमक। बच्चों में थोड़ी सी हंसी बची है मेरे शहर में। बच्चों में थोड़ी सी हंसी बची है मेरे शहर। शहर पे मैं कुछ कविताएं पढ़ रहा हूँ। एक ही सीरीज़ की 4 कविताएं हैं अपना शहर से। शीर्षक अपना शहर। पहली कविता है। कभी कभी दूर तक एक भी चेहरा परिचित नहीं दिखता। कभी कभी दूर तक एक भी चेहरा परिचित नहीं दिखता। सड़कें पहले से ज़्यादा लंबी हो गई हैं। कई बार रास्ता भूल जाता हूँ अपने ही शहर में। कई बार रास्ता भूल जाता हूँ अपने ही शहर में। परदेशी रास्ता दिखाते हैं मुझे। ऐसा नहीं है कि मेरी दृष्टि कमज़ोर हो गई है या मेरी स्मरण शक्ति साथ नहीं दे रही। सच तो ये है कि मेरी स्मृतियों की सघनता के साथ, सच तो ये है कि मेरी स्मृतियों की सघनता के साथ इमारतों का जंगल कुछ इस तरह किस कदर बड़ा है कि मेरे विस्फारित नेत्र उन्हें ढांक नहीं पाते, कि मेरे विस्फारित नेत्र उन्हें ढांक नहीं पाते। दूसरी कविता है। कौन हूँ मैं, क्या नाम है मेरे पितामह का। कौन हूँ मैं, क्या नाम है मेरे पितामह का। किस गली मोहल्ले में रहता हूँ। आजकल इस तरह के प्रश्न कोई नहीं करता मुझसे। आजकल इस तरह के प्रश्न कोई नहीं करता मुझसे। अब कोई मुझे अपने पिता के नाम से नहीं जानता। किसी की भी आँखों में एक ही शहर का होने की आत्मीयता नहीं पाता। किसी की भी आँखों में एक ही शहर का होने की आत्मीयता नहीं पाता। पूरा शहर बाजार है, पूरा शहर बाजार है। एक ही शहर के हर वस्तु बिकाऊ, हर व्यक्ति खरीदार है। हर वस्तु बिकाऊ, हर व्यक्ति खरीदार है। कुछ खुद को बेच रहे हैं, कुछ दूसरे को। कुछ खुद को बेच रहे हैं, कुछ दूसरे को। अब लोग ये नहीं पूछते, अब लोग ये नहीं पूछते क्या करते हैं आप। अब लोग पूछते हैं क्या बेचते हैं आप। इसी क्रम की तीसरी कविता है। कुछ लोगों की स्मृति में आज भी शांत और सभ्य शहर है मेरा शहर। कुछ लोगों की स्मृति में आज भी शांत और सभ्य शहर है मेरा शहर। एक गुलाबी गंध खींच लाती है मेरे शहर में। उनकी स्मृति में हवा महल के बाहर से गुजरते ऊँट वे तांगे में बैठकर देखना चाहते हैं गुलाबी शहर, जिसे ढांप चुका है काला जहरीला धुआं। उनकी स्मृति में हवा महल के बाहर से गुजरते हैं ऊँट वे तांगे में बैठकर देखना चाहते हैं गुलाबी शहर, जिसे ढांप चुका है काला जहरीला धुआं। फिल्मों में अंकित मनोहारी स्थल तलाशते हैं। पर्यटन विभाग द्वारा उपलब्ध
एल्बम से देखते हैं मेरा शहर और देखकर उदास हो जाते हैं। इस क्रम की अंतिम कविता है अपना शहर। मेरी स्मृतियों के शहर से बहुत अलग है इन दिनों मेरे सपनों में आने वाला शहर। मेरी स्मृतियों के शहर से बहुत अलग है इन दिनों मेरे सपनों में आने वाला शहर। मेरे सपनों में आते हैं जलते हुए घर, बदहवास भागते हुए लोग, दहशत ज़दा चेहरे, मुझे सुनाई देती है डरावनी आवाज़ें और घोड़ों की टाप। मैं बचपन में भी चौंक कर जाग उठता था, लेकिन तब डर नहीं लगता था। एक सुरक्षा थी अपने शहर में होने की। प्रतिदिन होने वाले अपराध और हादसों में कहीं खो गया है मेरा शहर। मैं शायद प्रेम नाम से कविताएं पढ़ रहा हूँ। 3 कविता हैं शायद प्रेम। उससे पहले एक कविता मैं पढ़ रहा हूँ प्रेम से संबंधी। प्रेम करते हुए लोग अक्सर रहते हैं चुप-चुप। प्रेम करते हुए लोग अक्सर रहते हैं बेखबर। प्रेम करते हुए लोग कुछ नहीं सोचते प्रेम के सिवा। प्रेम करते हुए लोग कुछ नहीं सोचते प्रेम के सिवा। प्रेम करते हुए लोग अक्सर चौंक उठते हैं। प्रेम करते हुए लोग प्रेम करते हैं ऐसे जैसे कर रहे हो अपराध। प्रेम करते हुए लोग प्रेम करते हैं ऐसे जैसे कर रहे हो अपराध। प्रेम करते हुए लोग अक्सर पकड़े जाते हैं प्रेम करते हुए। इस सीरीज़ की 3 कविताएं शायद प्रेम। प्रेम तो सभी करते हैं एक ख़ास उम्र में। जब होता है प्रेम तब पता नहीं होता क्या होता है प्रेम। मन कहाँ डूबा डूबा रहता है, आँखों में रहते हैं सिर्फ स्वप्न। किसी गली से गुजरते हुए लड़खड़ाते हैं पैर। सारा दिन गुजरता है दोस्तों के साथ। एक लड़की को देखकर शरीर हो जाता है बर्फ़, कांपने लगती है जुबान। किसी फिल्म की गीत की पंक्ति भी याद नहीं आती। जब तक लौट के आता है साहब, सूखने लगता है पसीना। एक ठंडी हवा का झोंका गुजर चुका होता है, अपने पर आता है गुस्सा। शायद ऐसा ही होता हो प्रेम। इसी क्रम की दूसरी कविता है। न तो मेरी सूरत दिलीप कुमार से मिलती थी, न ही मेरी चाल देवानंद से, लेकिन मैं इतना भोला भाला भी नहीं लगता था कि लोग मुझे राज कपूर कहते। जब मैं उदास होता अपने को दिलीप समझता और जो रोमांटिक तो देवानंद। उस लड़की की सूरत न तो मधुबाला से मिलती थी न ही मीना कुमारी से। जब वह हंसती मधुबाला लगती, चुप रहती तो मीना कुमारी। वह लड़की मुझे देखकर क्या सोचती थी मुझे आज तक नहीं मालूम। लड़की के पड़ोस में रहने वाला लड़का मुझे घूर घूर कर देखता। 1-2 बार उसने मुझे साइकिल से टक्कर मारी थी। उस लड़के की सूरत प्राण से मिलती थी। एक दिन जब मैंने उस लड़की को लड़के के साथ हंसते हुए देख लिया, तब से वह लड़की न मधुबाला लगी न ही मीना कुमारी। शायद ऐसा होता है प्रेम। अंतिम है इस कविता शीर्षक की। उन दिनों मेरे बाल घने और घुंघराले थे। उन दिनों मैं चुप और उदास रहा करता था, अपने को कवि समझता था। मुझे इतना मालूम था कवि शायर सिर्फ प्रेम करते हैं। उनकी एक प्रेमिका होती है। वे अक्सर प्रेमिका के होंठ, आँखों और जुल्फ़ों की तारीफ़ किया करते हैं। मुझे ऐसा लगता था कवि शायरों की प्रेमिकाएं बेवफा होती हैं। मैं भी उनकी नकल में गम और जुदाई के गीत लिखता था। मैंने अपना उपनाम निराश रख लिया था। मैं एक साथ कई लड़कियों से प्रेम किया करता था। मुझे नहीं मालूम कोई लड़की मुझसे प्रेम करती है या नहीं। मैं तो कवि था, कल्पना किया करता था, कविताएं पढ़कर प्रेम किया करता था। शायद ऐसा होता हो प्रेम।